आपने कभी सोचा है भूकंप क्यों आते हैं? असल में हमारी धरती कई टुकड़ों में बटी हुई है, जिसे टेक्टोनिक प्लेट्स कहते हैं। ये प्लेट्स हर वक्त हिलती रहती है। जब ये आपस में टकराती है या एक दूसरे के ऊपर नीचे सरकती है तो ज़मीन में तनाव बढ़ता है। जब ये तनाव बढ़ता है तो धरती हिलती है और फिर होता है भूकंप। इसका केंद्र होता है एपिसेंटर, जहाँ कंपन सबसे ज़्यादा होता है। भूकंप मापने वाले डिवाइस को रिक्टर मैग्नीट्यूड स्केल कहते हैं। 5 से 5.9 के बीच भूकंप का रिक्टर स्केल हो तो फर्नीचर हिलते हैं। 7 से 7.9 के बीच हो तो इमारतें गिरने लगती है। 8 से 8.9 के बीच हो तो सुनामी का खतरा बढ़ जाता है। और 9 और उससे अधिक भूकंप का रिक्टर स्केल हो तो सबसे बड़ा तबाही का बिंदु होता है। भूकंप से बचने के लिए आप अर्थक्वेक बेल्ट्स का भी यूज़ कर सकते हैं।